भाई यहाँ से निकलने की तैयारी है। अब सीधा ब्रिथी फॉल के लिए निकलेंगे। पहले डाउन जाएंगे जहाँ से हमने ट्रैक स्टार्ट किया था, और पहले खाना खाएंगे भाई, भूख लग रही है बहुत तेज। यहाँ से डाउन जाने के बाद खाना खाएंगे, उसके बाद ब्रिथी फॉल। ब्रिथी फॉल भी अच्छी जगह है, तो वो पूरा घूमेंगे ब्रिथी फॉल। उसके बाद आज ही हम जितना कवर कर सके दिल्ली के लिए वो करेंगे। मतलब 100-150 किलोमीटर तो हम निकलेंगे यहाँ से, क्योंकि कल में दिल्ली पहुँचना थोड़ा टफ हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है फॉग का इशू हो जाता है हाईवे पे। तो आज हम देखते हैं कहाँ तक पहुँचते हैं, और आपको रात को ही पता चलेगा कि हमने कहाँ स्टे मारा है। चलो फिर आगे चल रहे हैं।